पाना बेच मेरे 100 रुपए का अरे हुई नहीं पता है के उदास का कोई पास है नहीं भाई साहब भाई साहब हाँ तू कहोगा भाई सामने क्यों खा गुड ड्रेस कौन था ऐसा हो तू ऐसा आशी की आई तो 8-10 सेकंड करो मुझे ये दोस्त काय चले बुटावा चल ठीक है रुके कौड़ी का देख के लिख रहा बड़ा से मोने का को नारा भाई तो वाला ना मोने का को नारा कौड़ी दे अपने छोड़ अपने नहीं यार सब बेचे से तो जो ना पहला ये वेज कुला तो कितने बेचे थे तो अरे तो बड़े का को बेचना हुआ नहीं नहीं पढ़ाई तुझे वाला भाई कौड़ी जा अपने अरे भाई अरे भाई वो खुदे थी कौन ना जरा कौन ना थी कितने कौन ना अन्ना कौन ना पकड़ चल चलनी की चली आओ बात यार मेरे और ख्याल है शो ए अरे कोई की पास खड़ा गई भाई ये दानो तो ओ भाई साहब ए फिर कौन ना हां जी खाना कौन ना ओले थोकी तू है तारा छेवा अरे भाई पास नहीं नहीं यार अरे ये अंदर सामू ता पड़े ता पाना ए चलन दुआ ए के ला के ना अरे भाई ओखने छी के नहीं दे सिग्नल आरा ए तो सिग्नल के दे तारा ए भाई सी दबु पाना नहीं तारा तो पाना नहीं ता यो ने पड़े बुता लागे ड्रामे के ओ यार बे बाजारों में नहीं जाऊंगा बोलिए की लिखो भाई साहब अरे भाई ये इधर पहले पौड़िया 2-3 दिन है नहीं कोई है पौड़ा कोई नहीं पौड़ा नहीं वो 2-4 पकड़े थी मैं दिया भी नहीं पौड़े तेरे से शिशोर भेज रहा था वापस तेरी लाड़ी हॉस्पिटल है मेरा ध्यान रखना तेरी लाड़ी हॉस्पिटल है तू तेरे से मैं शोर हूँ तू अच्छा कहा सहला तेरे आसिक ने पढ़ के लाग रहा मुफ्त लिखा में हाँ मैं तो हेडा में भेज रहे हैं अच्छा ठीक है तू अभी काम से कौन है बात आते नहीं है बेटे 11 रुपये के कतरे तो भाइयों जैसा मेरे साथ हुआ अगर आप चाहते हैं आपके साथ ऐसा ना हो तो आप अपने बच्चों को स्कूल भेजिए क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो पढ़ेगा इंडिया।